साथियों, आज दीदी अपनी दोस्तों के घर पर बर्थडे पार्टी के लिए जा रही होती है। तभी माँ दीदी के कपड़े को पकड़कर उसे कैंची से काट देती है। तब दीदी बहुत दुखी हो जाती है और यहाँ बैठकर फूट फूट कर रोने लगती है और कहती है, अरे माँ, क्या आप मुझे अच्छे से जीने नहीं दोगी? मैं अच्छा भला अपने फ्रेंड की पार्टी में जा रही थी, तभी तुमने मेरी ड्रेस को ही काट कर फेंक दिया। तो माँ कहती है, अरे मेरी प्यारी गुड़िया, मैंने बिना मतलब के तुम्हारे ड्रेस को नहीं काटा है। मैंने ड्रेस को इसलिए काटा है क्योंकि तुम उस ड्रेस में भूतनी जैसी दिख रही थी। लेकिन अब तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारा ड्रेस को इतना सुंदर बना दूंगी जिसे देखकर तुम्हें तुम्हारी आंखों पर विश्वास नहीं होगा। फिर साथियों, माँ दीदी के ड्रेस को अपने स्टाइल में बनाने लगती है। लेकिन अब ये ड्रेस बनकर कंप्लीट होने ही वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा तेरी माँ मर जाएगी अगर तुमने इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और हाँ, जाते जाते कमेंट में जय दुर्गा माता लिख देना, ये मेरा श्राप है। तो लास्ट में साथियों, माँ ने दीदी के लिए इतना सुंदर ड्रेस बना दिया।